फिर पड़े नालायक कहीं के, डरपोक कहीं के। चल ठीक है जनाब अंधेरे में आएंगे, चुपके चुपके आएंगे, हमला करेंगे और भाग जाएंगे। वाह वाह, क्या क्या प्रोग्राम बनाते हो। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पप्पू वेलू। आप कहें तो आपके लिए आजकल सोशल मीडिया पे चल क्या रहा है भैया। चलने को तो बहुत कुछ चलता रहेगा, बढ़ते हैं कुछ हम आगे। आज हम एक ऐसी बीमारी के बारे में बात करेंगे जिसको देखते ही पब्लिक में एकदम भूचाल बवाल आ जाता है भाई साहब, और पब्लिक एक ही बात बोलती है, चेतावनी, वार्निंग, भड़े, गद्दार, गांडू, हरामखोर और लल्लू इस वीडियो को ना देखें, क्योंकि अगर आगे देखते हो और अगर गांडू और गद्दार हो तो आज कान और दोनों से खून निकलने की ज्यादा आशा है। तो आज हम एक पाकिस्तानी न्यूज रिपोर्टर के बारे में बात करने वाले हैं जिसको देखते ही आप अपने पप्पू को सहलाए बिना रहा नहीं जा सकता। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम साथ से आज। तो भाई साहब, जब मैंने इस औरत को पहली बार देखा था तो मेरा एक बार जी सा आ गया, तो सिर्फ एक ही आवाज निकल रही थी मेरे दिल में से। जब मैंने इसके प्यारे से होठों में से आवाज सुनी तो मेरे दिल में से एक ही आवाज आई, सुनो। क्या? पाकिस्तान की माँ का बॉस। भारतीय तैयारे उड़े तो थे शायद पाकिस्तान को सबक सिखाने, गिर पड़े नालायक कहीं के। वैसे तो इखलाकन आप ऑलरेडी गिर चुके हैं, डरपोक कहीं के। इतनी हॉट एंड सेक्सी बंदी के मुंह से ये बातें सुन के भाई साहब मेरे पे रहा नहीं गया, और मेरे दिल में से सिर्फ एक ही आवाज आई। भाई साहब सही बता रहे हूँ। 1 4 3 और गांड मारो। नहीं भाई साहब, ये किस एंगल से रिपोर्टर लग रही है? मेरे को रिपोर्टर नहीं लग रही है भाई साहब, ये मेरे को ऐसा लग रहा है कि इसको गर्म तवे पे बैठा दिया गया और इसके पिछवाड़े में से सिर्फ एक ही आवाज आ रही है। सस्ता नशा करने का यही नतीजा होता है। पाकिस्तान को धमकियां देना तो चाय वाले मोदी की मजबूरी है, लेकिन टांगे जरूर काफी होंगी कि अगर पाकिस्तान ने जवाब दे दिया तो एक था मोदी या एक था हिंदुस्तान न हो जाए। और ये मैडम जी बोल क्या रही है कि पाकिस्तान को धमकी देने के लिए चाय वाले मोदी से सीख के उसकी टांगे जरूर कांपती होंगी। भैया वो पाकिस्तान के लिए नहीं, तुम जैसे चूतियों को धमकी देने के लिए सिर्फ एक ही बात बोलता है, मादर चोद, इसकी माँ चोद दूंगा, इसकी बहन चोद दूंगा। पाकिस्तान को धमकियां देना तो चाय वाले मोदी की मजबूरी है, लेकिन टांगे जरूर काफी हो, लेकिन टांगे जरूर काफी हो। इन जैसी बहन की पकौड़ी महिलाओं को देखकर ही तो यार फिल्म बनती है एक थी डायन। और इस महिला का बचपन कुछ इस तरह बीता होगा भाई साहब। और इस महिला की बकचोदी भाई साहब खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है, बवासीर की बीमारी बन चुकी है भाई साहब। अरे सुन, तेरा टैलेंट मैंने पहचान लिया। अच्छा, आप मेरे को बनाओगे रैपर? हाँ, ये ले 500 रुपए। इसका क्या करूँ? चल, कहाँ ले जा रहे हो? अपन को इधर क्यों लाया? सच में रुक जा यार, कर जाते हैं। मैं हूँ किरण नाज, आज बहुत से इश्यूज हैं डिस्कस करने के लिए। तो करना, परेशान हो गए हम लोग। पुलवामा, पाकिस्तान पर इल्जाम डाला, साबित नहीं कर पाए, उफ रुसवाई। तो भाई साहब जब इस मोहतरमा ने बोला ना कि उफ ये रुसवाई, तो भाई साहब कसम से बता रहा हूँ मेरा जी से आ गया। और उसके बाद मेरे को ख्याल आ गया यार, परसों ही तो मैंने इसकी छोटी बहन देखी थी, वो भी कुछ इस तरह की हरकत कर रही थी भाई साहब। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए यहाँ हल्की हल्की हवा चल। आय हाय, आय हाय, आय हाय, आय हाय, बच गई मैं। यहाँ तक आई है सर। तो बस यार आज की बकचोदी बहुत होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो, वरना डिसलाइक कर दो। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए ये मोदी ए बुड्ढे, पंजा लड़ाएगा? बुड्ढे सुना नहीं क्या, पंजा लड़ाएगा? तेरी माँ भोंस है। नाम पूछे तो बोल देना। तेरा